ये माशाल्लाह से मेरा छोटा वाला बजरी का रेड आइस का बच्चा है, बाहर आने की कोशिश कर रहा है और इसकी अम्मी जो है ना इसको केज के अंदर ले रही है। ये ऊपर भी है, ये भी बच्चा दिया हुआ है इसने, ये भी बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है।